जिमनास्टिक्स एंड फिटनेस ने नॉर्थ वेस्ट एवेन्यू चौधरी बलवीर सिंह मार्ग नई दिल्ली में अपना भव्य उद्घाटन मनाया। तीन तीन भावुक व्यक्तियों द्वारा स्थापित डॉक्टर विशाखा एस राव सूरज चावला और प्रशांत भंडारी स्टोर का लक्ष्य जिमनास्टिक और फिटनेस से संबंधित सभी चीजों के लिए वन स्टॉप डेस्टिनेशन बनाना है। सितारों से सजे इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि और दिल्ली की प्रभावशाली हस्ती प्रसिद्ध बॉलीवुड सेलिब्रिटी स्मृति श्रीकांत की गरिमाए उपस्थिति देखी गई। रिबन काटने का काम बॉलीवुड सेलिब्रिटी स्मृति श्रीकांत और मशहूर डिजाइनर रिचा कात्यान ने किया। जिम्नास्टिक स्टूडियो में एक पीआर और उद्घाटन ग्लैमर यू द्वारा किया गया। संस्थापकों में से एक सूरज चावला जिम्नास्टिक और फिटनेस के लिए व्यापक अनुभव लेकर आए हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय दोनों जिम्नास्टिक शो में भागीदारी है। उनका कौशल रियलिटी शो तक फैला हुआ है, जहां उन्होंने खेल के प्रति अपने कौशल का जुनून का प्रदर्शन किया। शैक्षिक मोर्चे पर एक अन्य संस्थापक प्रशांत भंडारी की पृष्ठभूमि शिक्षण में प्रतिभा को बढ़ावा देने के प्रति उनकी प्रतिबद्धता स्पष्ट है, क्योंकि उनके छात्रों ने विभिन्न जिम्नास्टिक प्रतियोगिताओं में लगातार प्रशंसा अर्जित की है। बता दें, ग्लैमर यूथ के द्वारा इस जिम्नास्टिक एवं फिटनेस क्लब की ओपनिंग कराई गई। सो आई एम डॉक्टर विशाखा। आई एम अ पीडियोडोंटिस्ट अदरवाइज बाय प्रोफेशन, बट रिसेंटली आई वेंचर्ड इनटू द फिटनेस फील्ड एंड दिस इज माई सेकेंड वेंचर। द फर्स्ट वेंचर वॉज पिलाटेस स्टूडियो इन हॉस्कास। After it became a hit, we thought we'll move into a new venture, gymnastics. And here I have a team. Both my team members are versatile performers. They have been to international stages. They've been to reality shows in India. And they've covered everything in gymnastics, calisthenics, dance, aerials. So, baki ye log apne baare mein batayenge. This is Prashant and Suraj. Please. So my name is Prashant and I'm choreographer, cum dancer, teacher. So I teach people dance and fitness trainer. So I've been teaching dance 11 years, I guess 2011. Since 2011, I'm teaching dance and I've trained many people. So my students, you can see them performing overseas. They are teacher in different schools. So I've been getting fantastic results. So I always carried a vision to have one, you know, studio where we can do everything like gymnastics, aerial, dance, all kind of stuff with a huge height. So that vision now has come into reality with Gymnactives. You can see the board, Gymnactives, and this is a dream for us and it's now reality. Anything you want to ask, I can answer. See, gymnastics is the mother of all sports. Okay, you do any activity in life, gymnastics will serve as a base. If you start at the right age, flexibility, the strength and the amount of endurance and every sort of thing you will get, it will help you, enhance you, any activity of life, any sports. See, if I say we have like, we are taking students like from 2 till there is no bar. There is no bar to it. Age is no bar, shape is no bar, size is no bar. So we are catering to everybody. So from 2 to... It's up to you. Yeah. Two, it's up to you. Yeah. Gymnastics is a sport. Gym is you are building a muscle there. Okay. But agar aap different samjhoge, it's altogether different sports. Yoga is a different category altogether. So aapko samajhna padega gymnastics ki itni importance abhi hai nahi because people not. Gymnastics after COVID kya hua hai na ki logon ne weight lifting bahut kiya. Kuch fayda hua nahi. Gymnastics takes care of everything from your endurance, strength. जिम्नास्टिक्स योगा और जिम कैसे डिफरेंशिएट करते हैं, एक बेसिक फंडा है। मान के चलो अगर मैं मशीनरी का यूज कर रहा हूँ तो डेफिनेटली मैं एक्सटर्नली आपको स्ट्रॉन्ग दिखूंगा, क्या पता मैं उतना इंटरनली हूँ या नहीं हूँ, राइट। तो जो जिमनास्टिक्स है, एज ही सैड कि मदर ऑफ ऑल गेम्स ना, तो जिमनास्टिक्स में बेसिकली क्या होता है, तुम्हारी फ्लेक्सिबिलिटी, एंडोरेंस, स्टेमिना, मोबिलिटी, स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग, इवन तुम लुकिंग वाइज और इंटरनली और ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखते हो, सही है।
और मेनली यहाँ पर जो मशीनरी हम कुछ नहीं कर रहे, हम यहाँ पर अपने बॉडी वेट को लिफ्ट कर रहे हैं। मशीन को आप कितना भी लिफ्ट कर लोगे, आप पिन लगाओगे कितना भी लिफ्ट कर लोगे, लेकिन अपने बॉडी वेट को जो लिफ्ट करने का वो टास्क है वो इम्पॉसिबल रहता है। अगर आप उसे लिफ्ट करना सीख जाओगे तो आप किसी चीज को भी लिफ्ट कर दोगे। अच्छा, ऑल कॉमन पीपल डे टू डे एक्टिविटीज में जो काम आएगा ना वो यही है कि हाउ यू यूज योर बॉडी, नॉट एक्सटर्नल वेट्स, राइट? फैसिलिटीज टू द मेंबर्स, लाइक सर्विस की बात करें तो क्वालिटी एजुकेशन, लाइक क्वालिटी ट्रेनिंग विद लाइक सेफ्टी मेजर्स, लाइक पर्टिकुलर सिलेबस वी आर फॉलोइंग, पर्टिकुलर रिजीम वी आर फॉलोइंग, तो लाइक प्रोफाउंड इन अ प्रोफाउंड वे एवरीथिंग विल हैपन। Yes, हम लोग हमारे एक्चुअली बहुत सारे पैकेजेस हैं, वीकली ट्वाइस अ वीक है, थ्राइस अ वीक है, तो हर पैकेज का अलग रेट है, बट फॉर नाउ वी आर गिविंग 20% ऑफ ऑन ऑल आर सर्विसेज। जो भी एरियल हम कर रहे हैं, एरियल योगा कर रहे हैं, जिमनास्टिक्स कर रहे हैं, टीनेजर्स के लिए हमारे पास जिमनास्टिक्स है, टॉडलर्स का एक पूरा एब्सोल्यूट सेफ जोन हम लोगों ने बनाया है, जो कि उसके भी अलग अलग रेट्स हैं। सबके रेट्स हमारे वेबसाइट पे हैं, हमारे पेज पे हैं, इंस्टा पेज पे हैं, हमने इंक्वायरी के लिए नंबर्स वहाँ डाल रखे हैं, एनीबडी कैन कॉल अस, वी आर ओपन फ्रॉम 15th, विल बी रनिंग द क्लासेस फ्रॉम 15th ऑफ डिसम्बर, सो anything else you can connect with us on Instagram। कोई जेंडर डिफाइंड नहीं है, कोई एज डिफाइंड नहीं है, 2 साल से लेके 80 साल तक कोई भी whoever wants to get fit with us can come to us। I would say base सबसे important है। 2 साल आप बच्चे को, हम लोग 2 साल से शुरू कर रहे हैं, बल्कि 1.5 साल से आप डालिए बच्चों को, बच्चों का जो बेस बनता चला जाएगा ना, उनकी लाइफ में फिटनेस एक lifestyle हो जाएगा, you know, it becomes the lifestyle, you don't have to push anybody for the कि तुम ये करो वो करो, बच्चों के अंदर से आती है वो चीज करने में। देखो बेसिकली क्या होता है कि अगर आप जिम कर रहे हो, जिम फ्लोर पे गए हो, आपको जैसे मैंने खुद भी जिम करा है, मैं फिटनेस फ्रीक, मैं मतलब कि मैं मसल मैनिया चैंपियन रह चुका हूँ, सेम मैंने नॉर्थ चैंपियन रह चुका हूँ, मैंने ओलंपिया के लिए वो जो प्रो कार्ड का होता है वो तक खेला है मैंने, राइट? तो जब मुझे समझ आता है ना कि अगर जो फर्स्ट डे होता है, जैसे मैंने मान के चलो मैं खुद जिम ज्वाइन करा, क्योंकि जिमनास्टिक्स वाला जिम को समझता नहीं है, राइट? तो जिम ज्वाइन करा, तो मेरे को जब फ्लोर पे दिखते था कि फर्स्ट डे 2 डेज 3 डेज में आपको सिखाया जा रहा है अच्छे से, लेकिन थर्ड डे बोलते हैं कि जाके वो वाला डंबल उठाओ चलो कर लो। सी यहाँ पर पैटर्न बिल्कुल डिफरेंट है। सबसे पहले हम असेसमेंट क्लास के साथ स्टार्ट करेंगे, मान के चलो आपकी स्ट्रेंथ है वो वीक है, आर्म्स की चाहे कोर की चाहे लेग्स की से वीक है, सही? तो उसके अकॉर्डिंगली आपका प्लान आउट होगा, सेम फ्लेक्सिबिलिटी एरिया में, अगर फ्लेक्सिबिलिटी मोबिलिटी किस एरिया की वीक है तो उस तरीके से प्लान आउट होगा। तो जो रेगुलर सेशंस है उसमें भी कस्टमाइज क्लासेस प्रोवाइड की जाएंगी, और जो जिम में होता है वो रेगुलर थिंग्स चलती हैं, लेकिन कस्टमाइज कुछ नहीं होता इवन रेगुलर पर्सन के लिए। तो अगर पर्सनल ट्रेनिंग ले रहे हैं वो अलग बात है, अगर रेगुलर जैसे आपके क्लाइंट्स हैं उनको आप क्या फैसिलिटीज दे रहे हो ये डिपेंड करता है, ये मैटर करता है। तो इसलिए जैसे मान के चलो ये मेरा थर्ड है, मैंने 2 ईयर्स में 3 स्टूडियोज ओपन कर दिए हैं, तो एक उसके वजह से ना कि मुझे हाँ इस यहाँ से रिटर्न्स आए होंगे, इवन मैंने बच्चों की लाइफ में कुछ डाला होगा, इवन जो पेरेंट्स आते हैं हमारे पास जो 40 अबव हैं 50 अबव हैं, मतलब कि हमारे पास योगा के भी इंस्ट्रक्टर्स आते हैं सीखने, तो कुछ तो हमने दिया होगा जब भी हम थर्ड खोल पा रहे हैं। तो इस तरीके से देखेंगे तो बहुत कुछ मैटर करता है। तो हमारे जो ऑलरेडी बैचेस चल रहे हैं, जैसे हमारे विकासपुरी में 2 स्टूडियोज हैं, एक थर्ड यहाँ पर स्टूडियो ओपन है, तो हम सब कुछ जो करते हैं वो आफ्टर स्कूल ही करते हैं, और वीकेंड्स पे हम सैटरडे संडे रखते हैं मॉर्निंग टाइम, जैसे कि 11 to 12, देन 12 to 1, देन 1:15 to 2:13, अलग अलग स्लॉट्स रहते हैं, अलग अलग एज ग्रुप्स रहते हैं। सेम फंडा हम यहाँ पर भी इम्प्लीमेंट करेंगे कि हम इवनिंग टाइम में 4:30 to 7:30 क्लास रन करेंगे, देन मंडे टू फ्राइडे ये रन होगा, मंडे टू फ्राइडे 4:30 to 5:30, 5:30 to 6:30, 6:30 to 7:30, नॉन स्टॉप रहेगा इस तरीके से। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मैं सर से मिलने आई हूँ, मैं जब भी सर से मिलने आती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, वेरी पॉजिटिव एंड गुड एनर्जी सारा की, एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी कि सर हर साल ही यू नो कुछ ना कुछ उनके एक सक्सेस बैच में ऐड होते जा रहा है, एंड दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट अचीवमेंट दैट ही हैज, सो आई एम सो सो प्राउड दैट मैं सर की स्टूडेंट रही हूँ। एंड या आई जस्ट फील दैट फिटनेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन लाइफ, एंड आप कुछ भी करो एक फिटनेस रूटीन आपकी लाइफ में होना चाहिए, क्योंकि वो आपके मेंटल हेल्थ बैलेंस को भी हेल्प करता है, एंड सर के पास ये चीज़ है कि ही मेक्स इट ईजियर फॉर यू, मतलब नॉट ओनली जिमनास्टिक्स बट यू नो ही हैज सेपरेट, ही हैज़ एवरीथिंग फिटनेस से रिलेटेड, बी इट लाइक स्ट्रेंथ रूटीन वर्कआउट या कुछ भी हो, तो वो आपको ईजी कर देते हैं, एंड ही मेक्स श्योर कि हर बच्चा या हर स्टूडेंट जो सबके पास आ रहा है
वो उस चीज को अचीव कर पाए अच्छे से, भले टाइम लगे या ना लगे, बट ही मेक श्योर कि अच्छे से समझ आए, लाइक वो कुछ ना कुछ गेन करके जाए. सी जिमनास्टिक्स, मुझे लगता है कि जिमनास्टिक्स में एक बहुत बड़ा एलिमेंट आता है जो कि आपकी बॉडी मोबिलिटी में बहुत हेल्प करता है. आपकी बॉडी के हर पार्ट्स, हमारे जो जॉइंट्स हैं, वो एज बाय एज स्टिफ होते जाते हैं अगर उनमें कुछ मूवमेंट ना हो. तो जिमनास्टिक्स कहीं ना कहीं उसको मोबाइल करने में, मतलब उनकी मूवमेंट्स में हेल्प करता है. उसके वर्कआउट्स ऐसे होते हैं एंड फ्लेक्सिबल. हाँ, फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी थोड़े दो अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, बट हाँ, फ्लेक्सिबिलिटी भी और साथ साथ में मोबाइल भी उनको करता है, उनकी बॉडी की मूवमेंट्स खोलता है, विच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नहीं तो काफ़ी सारी बीमारियाँ हो जाती क्योंकि स्पाइन हमारा ब्लॉक हो जाता है एंड ऑल ऑफ दैट एज के साथ. मैं लक्ष्मी सिंह, एडिटर ग्लैमरस यू मैगजीन, और मैंने काफ़ी लंबे, मैं बहुत हेल्थ कॉन्शियस हूँ और इससे आज मैं यहाँ इसकी ओपनिंग पे आई हूँ. देखिए, ये एक पुरानी मतलब पद्धति है एक्सरसाइज करने के लिए, जिमनास्टिक, और उसी को रिवाइव करने की कोशिश की गई क्योंकि लोग आजकल जिम और दूसरे जो जुम्बा के चलते इस चीज़ को भूल गए, जबकि ये बहुत पुरानी पद्धति है. किसी को रिवाइव करने की कोशिश की गई है, जिससे आपका बॉडी फ्लेक्सिबल रहता है, आपकी इम्यूनिटी जो है बहुत स्ट्रांग होती है, आप मेंटली भी बहुत बूस्ट हो जाते हैं और बहुत एनर्जेटिक रहते हैं. और खासकर ये वुमेन के लिए बहुत बेटर है क्योंकि वो खुद पे ध्यान नहीं देती है, उनके लिए कि आइए आप जिम में और अपने अपनी इम्यूनिटी बढ़ाइए. विशाखा का ये सेकंड सेंटर है, पहला उसका जो पिलाटे था वो भी मैंने ही लॉन्च किया था, वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा और वो एक नई टेक्निक है, दोनों का कॉम्बिनेशन है. वो नई टेक्निक है और ये जिमनास्टिक की पुरानी टेक्निक है, तो ये दोनों तरह से लोगों को, मतलब नई टेक्निक पुरानी टेक्निक दोनों तरह से लोगों को मोटिवेट कर रही है कि आप एक्सरसाइज कीजिए, इसको अपने जीवन का हिस्सा बनाएं. क्योंकि एक तो दिल्ली में अगर आप हैं तो सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि बहुत पोल्यूशन है. उसके साथ साथ वुमेन के साथ होता है कि भले चलो वो बाहरी ब्यूटी पे ध्यान देती है, इंटरनल नहीं ध्यान देती, तो ये चीजें आपको इंटरनली स्ट्रांग बनाती है. हाय, मैं अर्पणा मिश्रा, आई हैव बीन क्राउन्ड एज मिसेस इंडिया ग्लोब 2023 एंड जस्ट कम हियर टू कंग्रेचुलेट लक्ष्मी. इट इज एक्चुअली माय ऑनर कि मैं यहाँ आ सकी. एंड दिस इज ये इन्होंने जो जिमनास्टिक का ये जो नया स्टार्ट किया है, इज एक्चुअली अर्लियर जिस तरह से लोग इसको फॉलो करते आ रहे हैं, इट हैज़ बीन अपग्रेडेड. इसको आज लोग अपने हिसाब से जैसे चाहें वैसे इसको यूज कर सकते हैं अपने बेनिफिट के लिए. एंड रियली प्रिविलेज्ड कि कम हियर. थैंक यू सो मच.